गाइस आज ये भाई का पार्सल आया था तो मैंने सोचा आप लोगों को अनबॉक्सिंग करके दिखाई जाए। और इधर मैं भाई को बता रही हूँ ऐसे खोल के दिखाओ जरा ऑडियंस को पता चले उन्हें तुमने क्या मंगवाया, खुद ही खुद से मंगवा लिया था। इधर मैं चातियां मारते हुए और भाई मुझे घूरियां निकालते हुए कि मेरी वीडियो खराब कर दी तुमने। और ये जी साथ में आया था जियो डॉट का शॉपर भी, क्या बात है, सो ब्यूटीफुल इन्होंने शॉपर भी भेजा। और ये है शॉल, भाई ने मंगवाई है शॉल। अभी भाई पूरे शिशके के साथ आपको दिखाएगा कि कैसी है ये शॉल। बहुत ही प्यारा स्टफ था, बहुत ही अच्छा स्टफ था। और ये भाई थोड़े शिशके मारते हुए और पीछे से अभी हमें चातियां मारी थी, साथ साथ देख रही थी, अभी नजर भी आएगी आपको। तो उसे ये देखे, ये लेके मेरा हैंडसम सा भाई तैयार हो गया कहीं भी ना जाने के लिए। तो गाइस आपको पसंद है तो आप नीचे कमेंट करके बताना कि आपको अच्छी लगी है, तो मैं आपको सारा बता दूंगी कहाँ से लिया कहाँ से नहीं। लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।